जी अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो गाइस मैं फ़िलीपींस में पहली दफ़ा आ गया हूँ फ़िशिंग करने। तो ये तीतों हैं, साथ में कुया है। हाय कुया। कुया हेलो अस्सलाम Hello. वालेकुम। सो कुया, आई फॉरगेट योर नेम कुया। Wong. Bung. Yes. It's Bung Kuya and he is our Tito. The vice president of our subdivision. So he is going to teach us today how to do fishing. So we will see. Let's do. Have a look here. He's taking out. Let's see. These are the things we will be doing all for the fishing, and this one is the lake. The surroundings I will show you. This is the surroundings, and this one is Tito's car. Food is there. I also bring biryani. So this is the lake, guys. I will show you the full view when we will go inside. So see you later. तो भाई लोग फिशिंग स्टार्ट हो गई है, और ये तीतों ने अपने फिशिंग रॉड रेडी करना शुरू कर दिए हैं। ये जी लेक है जहाँ पे हमने फ़िशिंग करनी है। देखें जी, कश्ती के थ्रू हम यहाँ पे आए हैं। कश्ती हमें उतार के चली गई है। तो ये इन्होंने आई थिंक प्राइवेट है। ओके, तो देखते हैं। ये जाल लगा हुआ है यहाँ पे। हम ये देखो, मेरे को डर भी लग रहा है लेकिन फिर भी ये देखते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि फ़िशिंग रॉड रेडी कैसे होता है। जी नोक सीधी हो रही है। काफ़ी रॉड्स हैं। ये दीवार है बीच में। इसकी परली साइड क्या है जी? इसकी परली साइड ये है। हम जनाब ये दीवार पे आके खड़े हो गए हैं। ये दीवार ऐसी है। तो ने रॉड रेडी कर लिया। रॉड रेडी हो रहा है, तो मज़ीद आपको बाद में दिखाता हूँ। तो जो हैं फ़िशिंग रॉड को रेडी कर रहे हैं ऐसे। और ये जनाब 30 पैसों की ली है। ये 30 पैसों गिंडोए। यू नो बट वी आर कॉलिंग इट गिंडोया। तो एक जनाब फिश रॉड रेडी हो गया। प्रिपेयरिंग फिशिंग this one, you know, Tito, we calling it gindoya. गिंडोया। तो ये कैसे रेडी होता है ये आपको दिखा रहा हूँ। दो रॉड रेडी हो गए हैं। देखो कितनी सारी मशीनें हैं। वो है, मेरे को तगालोग नहीं आती तो तीतो रेडी कर। साइड व्यू। So here it is. ये भाई लोग वो हैं कांटे, डिज़ाइन कांटों के। तीतो लगा रहे कांटा। तो नोट भी दिखाता हूँ आपको, कांटे की नोट तीतो कैसे लगाया।
देखो भाई लोग एक्सपीरियंस हाउ टू नॉट 1 2 tatlo 5 apat Put here. then this and then this ये चीज Nice one. nice so this is the way guys जगह कम होने की वजह से भाई लोग मैं प्रॉपरली कवर नहीं कर पा रहा Okay. और ये जनाब रेडी हो गया रेड वन दिस वन ओके तो अभी ये आ गया रेड Dito? ओके तो ये हो गया रेडी अभी कांटे में कुछ लगाएंगे ओके ये चक्री काम कर रही है चक्री काम कर रही है वो देखो वो गया ये चीज़ टेस्टिंग हो रही है भैया जी टेस्टिंग Ito po. Open mo yan. Okay. Hindi. Dapat nakaiga. Ito. बोट आ रही है टेस्टिंग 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 वो देखो जी ऐसे हम भी बोट में ऐसे ही आए थे वो बोट बंदों को उतारने की यहाँ पे वो आ गई देर आर मोर पीपल कमिंग हियर मज़ीद लोगों का आना हो रहा है यहाँ पे लो जी भाई लोग ये डिलीवरी आ गई है और डिले और आ गया फिशरमैन आ गया और ज़्यादा क्या कुछ लेके आए हैं डबल रोटी पता नहीं क्या कुछ काफ़ी लोग आ गए Maganda ba dito? Yung nga sinasabi ko, pangit ko eh. Sabi niya aping dito eh. भाई लोग ये लोग और आ गए हैं देखो कैसे मज़े से क्रॉस करते करते जा रहे हैं Hahalikan ko sa kalbo. ऐसा है भाई लोग कि पहला वाला अपन ने फेंक दिया और फ़िश का इंतज़ार कर रहा हूँ तो अगर फ़िश आ गई तो मैं आपको बताऊंगा हाय तीतो हाउ आर यू हाउ मैनी इयर्स तीतो यू आर डूइंग फिशिंग 2000. 2000 इट्स 23 years 23 years very long time and this is first time तो मैं पहली दफ़ा फ़िशिंग करने आ गया हूँ राड मैंने पकड़ लिया बड़ी ख्वाहिश थी मेरी कि मैं फ़िशिंग करूँ और फ़िलीपींस में ये मौका मिला है और ये मौका दिया है वो तीतो ने वाइस प्रेसिडेंट तीतो ये तीतो पासो पासो सॉरी तो मेरे को डर बहुत लग रहा है भाई ये देखो कहाँ खड़ा हूँ तो वहाँ पे मछली है एक वो तीतो अपनी स्टिक यहाँ पे लगा के चले गए हैं देखो उनका वो येलो वाला ऑरेंज वाला राइट साइड पे तीतो गया ये वाला जो ऑरेंज है ना नज़र आ रहा है ये मेरे वाला है तो अपन फ़िश का वेट कर रहा है देखते हैं किसके पास पहला फ़िश आता है एक फ़िश यहाँ पे ये देखो फुटकी की है ना देखते हैं जो तीतो एक और राड लगाने लगा एक फ़िश यहाँ पे फुटकी लगी तो मछलियाँ आ रही हैं इंशाल्लाह हम काफ़ी मछलियाँ पकड़ लेंगे जैसे ही पकड़ते हैं मैं आपको दिखाता हूँ ये तीतों की तकनीक है वो देखो वो है ये फ्रॉग को फेंक दिया अब मछली को वो देखो वो फ्रॉग आ रहा है वो देखो ग्रीन वाला
तो ये स्लो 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 जो है ना तीतो मछली को अट्रैक्ट करने के लिए कर रहा। मछली जैसे ही झपट्टा मारेगी पकड़ी जाएगी। ये चीज़ ये देखा, ये आ गया फ्रॉग। अब तीतो दोबारा इसको फेंकेंगे। देखो कैसे फेंकते हैं। ये और ये थ्रो किया और वो देखो वो गया। फिर मछली को अट्रैक्ट करेगा फ्रॉग। तो फ्रॉग को ये देखो ये कैसे झटका मार रहे हैं। तीतो झटका मारते मारते आ रहे हैं। तो मछली अट्रैक्ट होएगी इससे। बहुत ज़्यादा मुश्किल काम है ये, इतना आसान नहीं है। एक्सपीरियंस है 30 साल का एक्सपीरियंस, 30 years ऑफ एक्सपीरियंस। अमेजिंग। ये गया वो उस साइड। मछली जैसे ही झपट्टा मारेगी फ्रॉग को वो काबू आ जाएगी। क्या मज़े का है। मैं तो स्टिक पकड़ के खड़ा हूँ, अभी तक मेरे हाथ कुछ नहीं लगा। कुत्ता कहाँ से आ गया यहाँ पे। चलो एक और ट्राई तीतों की देख लेते हैं, शायद कुछ वीडियो में कैप्चर हो ही जाए। ये आ गया फ्रॉग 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 फ्रॉग। अभी तो कुछ हाथ नहीं लगा। ओह माय गॉड, देयर वाज वन फिश बट सडनली करीब आके जो है ना वो निकल गई। गुड। ओह माय गॉड, मिस हो गई यार। फिश आ गई थी लेकिन करीब आके निकल गई और मैं कैप्चर करने में देर हो गई मेरे को। ओह माय गॉड, पहली फिश आई थी हमारे पास, आधे घंटे की स्ट्रगल, वो निकल गई। तिलापिया थी, तिलापिया चिड़ा मछली थी भाई लोग। यस, तो भाई लोग एक तिलापिया पकड़ लिया तीतों ने। यस अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह, वो गई भाई लोग। वेरी गुड, ज़बरदस्त। एक तिलापिया तो आई। ओ वाह। तीतों ने भाई 4 मछलियां पकड़ ली और हम तीनों से एक भी नहीं पकड़े गई, और तीतों ने 4 पकड़ ली हैं। वाह जी वाह, वेरी गुड, ज़बरदस्त। सो apat, already apat. Apat. Wow. That's only 0, huh? Boy 3-0, Tito 1. Apat. We are Tatlo. We didn't catch a single fish. Ano yan? Arroyo pare? Pero ang tataba, malaman ko. Siya na yan, tawag dito yung... क्योंकि किस्मत बड़ी अच्छी है, तीतों ने दोबारा पकड़ लिया। तो अब देखते हैं। ओह वाह, अनदर तिलापिया, फ्रेश तिलापिया, पिंक कलर। वाह, तीतों ने एक और पकड़ लिया। अब मैं जगह चेंज करता हूँ। या जी, तीतों की किस्मत बड़ी अच्छी है, वो डालते के साथ ही एक मछली पकड़ लेते हैं। 6। इट्स ऑलरेडी अनिम। और हमारे हाथ कुछ नहीं लग रहा। दिस इज ऑल अबाउट लक, तीतोज लक। 6 मछलियाँ पकड़ ली तीतों ने, माशाल्लाह माशाल्लाह। So guys, this is the lunch break. I cooked biryani last night, so I can bring here. Here is my friends eating. Hi Tito, Kuya. So it's lunch time already, and this is look like this. Tito is eating there. So Tito, I'm making my video for YouTube. Okay, say hi Tito. This is for YouTube video. Thank you so much. Salam. Here is me, and here is Tito. Bismillahirrahmanirrahim. So
Bismillahirrahmanirrahim. Tito already get one more fish. Wow. Tito has a good luck today. तो भाई लोग इस वक्त सुबह के 11:30 हो रहे हैं और भाई ने एक फिश पकड़ा. यू जस्ट caught one fish, right? Yeah, But you were lucky, you already caught one fish. I'm still waiting. भाई लोग 3 घंटे हो गए हैं और मैंने एक भी मछली नहीं पकड़ा. Since 3 hours I didn't catch a single fish. And Tito with the cap, the first one, he already caught 8 fish. And the other Tito, the vice president, still waiting, 0. So there is a game in upper. So 1 and Tito 8 and 0. Me and the other Tito 0. We are still waiting. Let's see if we could catch some fish. How's your feeling? This is first time also, like this is also the first time of the Kuya. Look at this, how he will throw. 1, 2, 3. Yay! Look at this, where he throw that. Amazing. So guys, this is really an amazing experiment. I'm really enjoying. So I'm still waiting if something will come to me. Come. I'm waiting. I think Tito ने फिश पकड़ा है. देखते हैं कौन सा फिश है. कौन सा. Oh, nothing. I thought there is a fish. I'm still trying. At least one 20 kilo. Let's see my luck if I will get 20 kilo one fish. Kami puro arroyo. Guys, there is one janitor fish. It's alive. And we are in the middle of this sea. Look at this. So we will try our luck this time. In the middle. This is Valenzuela city, Philippines. Tito, catch one more fish. Wow. Yes, so good. There is one fish. Let's see. What fish is it? Ah, janitor fish. So this is the janitor fish, guys. Ooh. Look at this, the size of this fish. This fish cannot be eaten, guys. So we cannot eat this fish. Tito is taking out. Show Tito. Show the fish, Tito. Here it is. What you will do? You will put only here. Finally, there is one more. Wow! Kuya, show here. Show your face. Here. Yes! Wow! Tito. Did you get Tito? Hindi naman naantay mo na lahi. Kailangan pagkagalaw-galaw ka lang. Tumpuan mo. How? So much hard? No, finally got it. Wait.
तो भाई लोग टूर अपना पूरा हो गया और मैंने कोई फ़िश नहीं पकड़ी बाकी सब ने काफ़ी फ़िश पकड़ ली हैं, 12-14 फ़िश पकड़ी हैं और मैंने एक भी नहीं पकड़ी। तो अब हम चलते हैं घर को। ये झील है जहाँ पे फ़िशिंग हो रही थी, देखो जी पैसेंजर है। Okay guys, bye for now. Allah Hafiz. So guys, once you will already catch the fish here you will do the weight, and then we catch 2 kilo tilapia. Okay, we catch 2 kilo tilapia, so 50 pesos is we paid here, right? Yeah, so 50 per kilo we paid here. 2 kg we bought and 2 kg we catch, and then we paid 50 pesos isang kilo, so 100 pesos we paid still. Okay, this is our group for today's fish catching, and now I am going to say bye for now. See you next time. Till then, take care. Bye. Allah Hafiz. And